स्टूडेंट्स, तो आज की वीडियो में हम रिएक्शन करेंगे जिंक मेटल का H2SO4 के साथ। कंसंट्रेटेड H2SO4 के साथ जब जिंक मेटल रिएक्ट करते हैं तो क्या बनाता है? हाइड्रोजन गैस। जो हाइड्रोजन गैस बनेगी उसका हम लोग किससे कर सकते हैं टेस्ट? हाइड्रोजन गैस बर्न से भी था पॉप साउंड, ठीक है। तो पहले जिंक मेटल के ग्रेन्यूल्स इसमें डाल देते हैं। ओके, अब हम इसमें डाल देते हैं H2SO4 सल्फ्यूरिक एसिड कंसंट्रेटेड। इसके लिए वैसे अभी मैंने ग्लव्स इसलिए नहीं पहना है क्योंकि जो ग्रिप है वो अच्छे से नहीं आ पा रही ना, ठीक है। बाकी हम लोगों को बिना ग्लव्स से पहने नहीं करना है इसको, ठीक है। कॉशन सेफ्टी से, प्रिकॉशन से, या तो एक्सपीरियंस होना चाहिए बहुत, क्योंकि मुझे कुछ हो जाएगा तो तब भी चलेगा, लेकिन बच्चों को नहीं होना चाहिए, कुछ नहीं होना चाहिए, ठीक है। इसलिए ग्लव्स पहनने हैं और लैब कोट होना चाहिए हमारे पास। देखो ये हम लोगों ने इस पे डाल दिया कंसंट्रेटेड H2SO4। अब हम इस पे इस रिएक्शन को थोड़ा विग्रस करने के लिए क्या करते हैं, इसमें वाटर डालेंगे, तब ये हाईली क्या होगी? एक्सोथर्मिक, ठीक है। हीट इवॉल्व होगी। बुलबुले बन रहे हैं। अब जो हाइड्रोजन गैस इवॉल्व हो रही है ये पॉप साउंड से बर्न होगी, तो इसके माउथ पे ये बर्निंग मैजिस्टिक लगाना तो पॉप साउंड आएगी। तो दस ऊपर ही ऊपर लगाना, अंदर मत डालना ना। नहीं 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 आई ना पॉप साउंड। और कौन करेगा? देखो इसको वो करते हैं। और बॉयज में कोई और रेडी रहो। इसको हमने पहले आप लोगों को करके दिखा दिया ना, ठीक है। फिर पानो करो, आई ना बर्निंग की तरफ। दीपांशु कर लो। जस्सी भाई को एक बार और कराओ। नहीं एक बार तो आई। चलो और किसी को करना है? पावर में सामने इसे दूर से एक बार और। ये विशाल, जसप्रीत, विशाल को सर नितिन लोनी करेगा। नितिन लोनी जाओ। जसप्रीत को करने दो सर पहले। ये करेगी नितिन लोनी पड़े हैं। या वो सिमरन करेगी। अरे एक और बार मजा नहीं आया। आई आवाज नितिन लोनी। अभी एक और आवाज आनी चाहिए। बढ़िया करके आनी चाहिए भाई। मजा नहीं आ रहा। उठना एक बार। नहीं ला दो सर, हिला लेते हैं। डांटला जस्सी को दो सर। ले आप कर। डांटला जस्सी। अब सिमरन करेंगे। सिमरन लो उसके माउथ पे आराम से, ठीक है। अरे आ गई। दोबारा कर ले। इसके अंदर डाल दे एक बार। नितिन लोनी, अरे हट थोड़ी रहा है, ऐसे करना है ना ये। जस्सी बात तू कर।